हेलो ऑल, वेलकम है आप सबको चैनल में। होप आप सब एंजॉय करेंगे इस वीडियो को। और अगर आप सबको ये वीडियो के जो डिज़ाइंस दिए गए हैं अच्छे लगते हैं, आप एंजॉय करते हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, एक लाइक कीजिएगा और दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। आपके एक लाइक से बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके सबके लिए डिफरेंट टाइप्स के रेसिपीज़ लेके आऊँगी और उसके साथ में ऐसे डिज़ाइंस भी शेयर करूँगी जो यूनिक है और आपके स्विच बोर्ड में या फिर वॉल में आप ऐसे डिज़ाइंस बना सकते हैं। और वीडियो को प्लीज़ अंत तक देखिएगा क्योंकि बीच में बहुत सारी यूनिक से डिज़ाइंस यहाँ पे मैंने इनकॉर्पोरेट किए हैं। बहुत से सुंदर सुंदर डिज़ाइंस हैं। आई होप आप सबको अच्छा ही लगेगा। सभी डिज़ाइंस और डिफरेंट स्टाइल में हैं, तो वॉच कीजिए, अंत तक देखिए। प्लीज़ वॉच टिल द एंड। थैंक यू।